everyone, welcome back to my channel Nisha's पाठशाला। निशास पाठशाला। फोनिक साउंड, आप में से बहुत सारे पेरेंट्स को फोनिक साउंड नहीं आती होगी। मुझे भी नहीं आती थी, जब मैं टीचर नहीं बनी थी ना तब मुझे भी नहीं आती थी, क्योंकि हम लोगों के टाइम पे ऐसे स्टडी होती ही नहीं थी। हम लोगों के टाइम पे टीचर क्या करते थे, हमें अर्ली एज में जो सिखा देते थे, BAT बैट बोलो, CAT कैट बोलो, MAT मैट बोलो, और हम क्या करते थे, उसी की क्रैमिंग कर लेते थे, मीन्स उसी का रट्टा मार लेते थे। अच्छा टीचर ने ये चीज़ बोली है, MAT मैट, MAT मैट, MAT मैट, 10 बार बोलो MAT मैट, हमें लर्न हो जाएगा। बट आज का कॉन्सेप्ट बिल्कुल चेंज हो चुका है। इंस्टेड ऑफ दिस मेथड व्हाट वी फॉलो फोनिक साउंड मेथड। और जो ये फोनिक साउंड का मेथड है, ये बहुत अच्छा है, बहुत यूजफुल है आपके बच्चों के लिए। तो आपको अपने बच्चों की रीडिंग फोनिक साउंड में ही करानी पड़ेगी। लेकिन फोनिक साउंड में आप कैसे कराओगे? जब तक बच्चों को फोनिक साउंड आएगी नहीं, आपको फोनिक साउंड नहीं आएगी, तो कैसे कराओगे? कोई बात नहीं, आज मैं आपको फोनिक साउंड सिखा दूंगी विद एक्शंस, क्योंकि बच्चा एक्शंस को बहुत जल्दी इमिटेट करता है। जब हम कुछ एक्शन करते हैं तो बच्चों को पता भी नहीं चलता कि हम कुछ लर्न कर रहे हैं, कुछ स्टडी कर रहे हैं, और उनकी स्टडी भी हो जाएगी। बस आपको क्या करना है, आपको एक्शंस करने हैं, वही एक्शंस बच्चे से भी कराने हैं। ओके, चलो लेट्स स्टार्ट। Yes, I will teach you phonic sounds with एक्शंस, क्योंकि बच्चे एक्शंस को बहुत जल्दी इमिटेट करते हैं। इसके लिए बस क्या करना है, बच्चों को द चाइल्ड हैज़ टू फॉलो यू, द चाइल्ड हैज़ टू इमिटेट यू। ठीक है, बच्चों को एक्शंस करना बहुत अच्छा लगता है, और बच्चों को ये भी नहीं लगता कि हम इससे कुछ सीख रहे हैं। बच्चों को सिर्फ और सिर्फ ये लगता है कि हम ऐसे ही कुछ मस्ती कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, कुछ मतलब प्ले काइंड ऑफ कर रहे हैं। तो मैं आपको एक्शन सिखाऊंगी, आपको सेम एक्शन करने हैं। बच्चे को देखना फोनिक साउंड कितनी जल्दी आप लोग टीच कर दोगे ना, आपको भी नहीं पता चलेगा, बच्चे को तो पता चलना ही नहीं है। फर्स्ट साउंड इज ए, एप्पल, एप्पल, apple. You have to do action like this, and you have to teach your child also to do action like this. Apple, apple. B, bat, B, bat, B, bat, B, bat. C, cat, C, cat, cat, cat. D, drum, D, drum, D, drum, D, drum, D, drum. Elephant, E, elephant, E, elephant. You have to do action like this, okay? E, elephant, E, elephant, E, elephant. F for fish, F for fish. What is the sound of F? It's not full f, it's fish, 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 fish. G, gun, G, gun, G, gun, G, gun, G, gun, G, gun, G, gun. H, her hat, H, her hat, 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 hat. H, her hat, H, her hat. The sound of H is her. Her hat, H, her hat, her hat. The child has to imitate you. Her hat, her hat. I, E, igloo, I, E, igloo. You have to do action like this, okay? I, E, igloo, I, E, igloo, I, igloo, I, igloo, I, igloo. Joker, Joker, Joker. Cake,
lion, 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 lion. Monkey, monkey, monkey. Emma monkey, monkey, monkey. देखा ना आपने, आपको सेम ऐसे एक्शंस के थ्रू बच्चों को सिखाना है, क्योंकि जब एक्शन करोगे साथ में साउंड बोलोगे तो बच्चों को बिल्कुल भी नहीं पता लगेगा कि हम कुछ लर्निंग कर रहे हैं। और आपको मैं यही एडवाइस करूंगी कि आपको फोनिक साउंड सिखाना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है अपने बच्चों को। ये बेस होता है रीडिंग का। इफ़ यू विल नॉट टीच हिम और हर फोनिक साउंड, वो रीडिंग प्रॉपर नहीं कर पाएंगे। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसी ही अच्छी वीडियोस जिससे कि आपको बहुत इंफॉर्मेशन मिलेगी लाती रहती हूँ। अगर ऐसी ही वीडियोस चाहिए तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो और मेरी वीडियो को लाइक भी कर देना। आज के लिए बस इतना ही, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye, take care, and yes, keep smiling always, bye, take care.